हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। चलिए आज हम लोग बर्ड्स में पढ़ते हैं। फर्स्ट नंबर पे आपका स्पैरो। स्पैरो मीन्स चिड़िया। क्वेल, क्वेल मीन्स बटेर। पिजन, पिजन मीन्स कबूतर। स्टर्लिंग, स्टर्लिंग मीन्स मैना। नेक्स्ट है हमारा ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच मीन्स शुतुरमुर्ग। पैरट मीन्स तोता। आउल, आउल मीन्स उल्लू। क्रो, क्रो मीन्स कौवा। hen, hen means मुर्गी। woodpecker, woodpecker माने पटपौड़वा। swan, swan means हंस। owl, owl means उल्लू। नेक्स्ट है canary, canary means कैनरी। कुकू, कुकू means कोयल। नेक्स्ट eagle, eagle means गरुड़। peacock, peacock means मोर। nightingale, nightingale means बुलबुल। duck, duck means बतख। penguin, penguin means penguin। नेक्स्ट है हमारा vulture, vulture means गिद्ध। थैंक्स फॉर वॉचिंग।